बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे मज़ेदार से स्पेनिश पोटैटोज़। बहुत ही मज़े की रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्पेनिश पोटैटो बनाने के लिए मैंने ये 5 अदद आलू लिए। आलू की क्वांटिटी आप इसके साइज़ के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आलू काटने से पहले हम उसके लिए पानी तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने चूल्हे पे पानी चढ़ा दिया है, पानी बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे 1 अदद तेज़पात, 1 टेबलस्पून नमक, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ टी स्पून भुना कुटा ज़ीरा। ये सारी चीज़ें हम इसमें शामिल करेंगे। अब इसको हम 5 से 10 मिनट बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे ताकि सारी चीज़ों का जायका इसमें आ जाए। इस तरह क्यूब्स की शक्ल में हमने ये सारे आलू काट लिए हैं। अब हम इन्हें बॉईल करेंगे। पानी को बॉईल होते हुए 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें आलू शामिल करेंगे। तकरीबन 10 मिनट तक हम इसे बॉईल करेंगे। जब तक आलू बॉईल हो रहे हैं हम इसकी सॉस तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने 3 से 4 जवे लहसुन के लिए थे, इनको मैंने अच्छी तरह से पीस लिया। अब इसमें मैं शामिल करूँगी 1 चुटकी तकरीबन नमक, हाफ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून केचप, चार से 5 टेबलस्पून मायोनीज, इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें शामिल करेंगे 1 टेबलस्पून सिरका। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप इसे टेस्ट करके अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें आप चीज़ें एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको खट्टा ज़्यादा पसंद है तो आप सिरका डाल लें। केचप ज़्यादा पसंद है तो मज़ीद केचप ऐड कर लें। सॉस बहुत मज़े की बनती है, आप इसे ज़्यादा सारी बना के रख लीजिएगा। बहुत सी चीज़ों के साथ बहुत मज़े की लगती है। अब हम इसकी सीजनिंग तैयार कर लेते हैं। इसकी सीजनिंग के लिए मैं ले रही हूँ आधा चाय का चम्मच नमक, आधा चाय का चम्मच चिकन पाउडर। अगर चिकन पाउडर नहीं है तो आप नमक की मिकदार डबल कर दें। अब इसमें मैं शामिल करूँगी आधा चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, आधा चाय का चम्मच से भी कम पिसी हुई काली मिर्च। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब ये हमारी मज़ेदार सी सॉस और सीजनिंग तैयार हो चुकी है। अब हम अपने आलू चेक कर लेते हैं। देखिए आलू अच्छी तरह से गल चुके हैं। आलू इस तरह के होने चाहिए कि नरम हो, लेकिन इतने गले में ना हो कि हाथ लगाते ही मैश हो जाए, यानी कि मैश पोटैटो की तरह ना हो, लेकिन गले में होने चाहिए।
हम चूल्हे को बंद कर देंगे और ये सारे आलू हम पानी में से निकाल लेंगे। सारे आलू हम अच्छी तरह से फैला देंगे और इनको खुश्क होने के लिए रख देंगे। ये अच्छी तरह से ठंडे हो जाएंगे तब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं। अच्छा सा गोल्डन सा कलर इसके आ चुका है, क्रिस्पी भी हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। जो सीजनिंग हमने तैयार की थी वो हम इसमें डालेंगे। अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। सी सॉस हमने तैयार की थी वो हम इस पर डालेंगे। हमारी मज़ेदार से स्पेनिश पोटैटो बिल्कुल तैयार है। आप इनको इस तरह से सर्व कर सकते हैं। अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमतों के साए में रखें। अल्लाह ताला हम सब पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाएं। अगली दफ़ा किसी नई रेसिपी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।